नमस्कार दोस्तों। भारत की राजधानी दिल्ली में भारी वर्षा और अपर्याप्त जल निकासी व्यवस्था के कारण भयंकर बाढ़ आई। बाढ़ के कारण जानमाल का नुकसान हुआ, बुनियादी ढांचे को नुकसान हुआ, लोगों का विस्थापन हुआ और महत्वपूर्ण आर्थिक नुकसान हुआ। त्वरित बचाव और राहत अभियान चलाए गए और क्षति का आकलन करने, प्रभावित आबादी को सहायता प्रदान करने और बाढ़ की तैयारियों में सुधार के लिए उपाय किए गए। भविष्य में बाढ़ के प्रभाव को कम करने के लिए बुनियादी ढांचे में सुधार और शहरी नियोजन सहित दीर्घकालिक समाधान आवश्यक हैं। ऐसा ही वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।